सो फाइनली गाइस हम इस गाड़ी की करने वाले हैं असेंबलिंग स्टार्ट। तो हमने इसका हेड सिलेंडर खोल रखा था, पिछले पार्ट में आपको दिखाया था। इस वाले पार्ट में हम इसको कंप्लीट फिट करेंगे। तो ये रखा है इसका सिलेंडर, हमने इसका पैकिंग वैकिंग सारा साफ़ कर लिया है और यहाँ का भी पैकिंग पूरा साफ़ कर लिया है। तो पहले इसका पैकिंग लगाते हैं और फिर सिलेंडर को फिट करते हैं। सिलेंडर में कुछ नहीं है, जैसे नॉर्मल गाड़ी का सिलेंडर लगाते हैं ऐसे ही फिट करना है। तो बाकी का मैं इसमें पहले सिलेंडर को लगा लेता हूँ, फिर सिलेंडर लगाने के बाद आपको दिखाऊँगा। और पैकिंग लगाना है, पैकिंग हम इसमें जेन्युइन डाल रहे हैं। एक बारी मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा है। तो ये इसका ओरिजिनल पैकिंग है। एक बारी मैं इसका पार्ट नंबर भी आपको दिखा देता हूँ। ये रहा इसका पार्ट नंबर, ओनली 60 रुपीज़ का पैकिंग है ये। तो फटाफट इसको लगा लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ मैं। और फिर हेड के बारे में पूरी जानकारी देंगे, डिटेल में सब कुछ फिट करेंगे कैसे कैसे, और कितने इसके रॉकर मिलाने होते हैं वो भी सारा कुछ बताऊँगा मैं। तो सबसे पहले इसका सिलेंडर फिट करके फिर आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइस हमारा जो सिलेंडर था वो कम्प्लीटली फिट हो गया है और बहुत ही इजी मेथड है, कुछ नहीं होता इसके फिट करने के लिए। आपने सिर्फ सिंपली इसकी 2 डबल पिन लगानी है और डबल पिन लगाने के बाद पैकिंग लगाना है। जैसे हम नॉर्मली गाड़ी का सिलेंडर फिट करते हैं ऐसे ही इजीली सिंपल सिलेंडर फिट हो जाता है। फिर बाद में हम इसके यहाँ पर जो चैन की गाइड है, जिनको हम चैन पैड भी बोलते हैं, तो वो हम यहाँ फिट करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ की गाइड लगानी है, उसके बाद हमें यहाँ की गाइड लगानी है, उसके बाद पैकिंग लगाना है, उसके बाद हेड लगाना है। तो सबसे पहले अब मैं यहाँ से छोड़कर यहाँ की चैन गाइड फिट कर लेता हूँ और चैन गाइड फिट करने के बाद आपको हेड की प्रॉपर जानकारी देते हैं। हेड को कैसे फिट करते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं उसकी सारा कुछ बताते हैं एकदम डिटेल में। तो चलिए सबसे पहले चैन गाइड लगाता हूँ, उसके बाद हेड की डिटेल देते हैं आपको। सो फाइनली गाइज मैंने इसकी डबल पिन वगैरह है और जो हमारी चैन गाइड है वो भी सारा कुछ लगा दिया, सिलेंडर फिट कर दिया पूरा कंप्लीट। अब मैं आपको इसका हेड फिट करना सिखाता हूँ आपको। गाइज ये रहा हमारा हेड और ये हमने सब रिपेयर करा दिया पूरा हेड कंप्लीट। तो ये रहे हमारे बाल, तो इनको हम पहले साफ़ करेंगे। हेड हमने साफ़ कर लिया है और इसके अंदर हमें सबसे पहले क्या करना है, वाल्व सीलों को फिट करना है। तो मैं इनकी चारों को वाल्व सील फिट कर लेता हूँ और वाल्व सील फिट करने के बाद जो है इसको हम वाल्व कैसे फिट करेंगे। और जब हम हेड रिपेयर करा के लेकर आते हैं, ग्राइंड करा के लेकर आते हैं, तो हमें एक चीज़ का बड़ा ध्यान रखना होता है कि इसके जो वाल्व है ना, वो जैसे कि हमारा इधर का वाल्व था वो इधर ना लग जाए और इधर का इधर ना लग जाए, इधर का इधर ना लग जाए। क्यों कि जिस वाल्व की जिस हिसाब से लैपिंग की हुई होती है, अगर वो उस हिसाब से नहीं लगेगा तो सीट में गड़बड़ हो जाएगी, फिर गाड़ी में मज़ा नहीं आएगा, कंप्रेसर की दिक्कत आएगी, या फिर ऐसे कई सारे इशू हैं, हीटिंग की प्रॉब्लम आएगी क्योंकि एक वाल्व कम चलेगा, एक लीक चलेगा, ऐसे कई सारे इशू आएंगे, फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए जैसे ही आपने लैपिंग करवाई उसी हिसाब से आपको वाल्व यहाँ पर रखने होते हैं। तो कुछ नहीं करना, पहले क्लीन कर लेना है और ऐसे ही जिस हिसाब से आप निकालेंगे उस हिसाब से आपको ही फिट करनी है। क्योंकि लैपिंग करने वाला बंदा अपने हिसाब से लैपिंग करके देता है, फिर हम उनको बदल देते हैं तो दिक्कत हो जाती है। इसलिए लैपिंग के टाइम पर ही वाल्व जिधर का जिधर है उधर ही लगाना है। तो इसको मैं पहले वाल्व सील लगा लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइज मैंने इसके अंदर जो है यहाँ पर वाल्व सीलों को फिट कर दिया, आप देख सकते हैं। वाल्व सील फिट करने के बाद हमें यहाँ पर क्या करना है, जो ये होते हैं ना, यहाँ पर जो स्प्रिंग के नीचे एक वाशर लगता है जिससे कि हमारी हेड की सीट ख़राब ना हो, इसलिए हमें यहाँ पर एक एक सीट लगानी होती है। ये चारों लगती हैं। अगर ये नहीं लगती हैं तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। एक तो स्प्रिंग जो है वो जर्क करने लगते हैं, दूसरी बात ये जो हेड की जो सीट है वो जल्दी कट जाती है, मतलब हेड ख़राब हो जाता है ये अगर नहीं लगते हैं तो इनका विशेष ध्यान रखें, ये ज़रूरी होते हैं लगाने, ये मिस ना करें। कई गाड़ियों में जैसे हीरो होंडा की छोटी छोटी गाड़ी होती है उनमें अगर नहीं लगता है तो फिर चलो चल जाता है, क्योंकि उनके बाद में इतनी दिक्कत नहीं होती है गैप में, लेकिन इसका गैप बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसका विशेष ध्यान रखें लगाने से पहले। अब मैं यहाँ पर वाल्व फिट करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइज मैंने यहाँ पर हेड के वाल्व जो है प्रॉपरली फिट कर दिए। अब मैं स्प्रिंग लगाता हूँ और स्प्रिंग के लॉक लगाता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये वाल्व की स्प्रिंग और जो काटर हैं उसकी जो लॉक हैं, उसके कैप हैं, ये सारा कुछ सामान रखा है। तो फटाफट मैं इनको इसके अंदर असेंबल कर लेता हूँ और असेंबल करने के बाद आपको दिखाता हूँ। सिंपल है, आप सिंपल मेथड है, कर सकते हैं इनको, बिना टूल के भी लग जाते हैं। कई बार मैं वीडियो बनाने वाला अकेला हूँ, वरना आपको लगाने का तरीका भी दिखाता है कैसे लगाते हैं। तो एक बार मैं इसको फिट कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। सो गाइज फाइनली हमारा वर्क कंप्लीट हो गया। हेड का जो वाल्व वगैरह थे मैंने प्रॉपरली फिट कर दिए हैं इसमें। अब सबसे पहले मुझे इसके अंदर कैम शाफ्ट लगानी है और कैम शाफ्ट भी हम इसके अंदर नहीं डाल रहे हैं। तो ये रही हमारी कैम शाफ्ट, ये कैम शाफ्ट हम इसके अंदर फिट कर रहे हैं और फिट करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइज हमने इसकी कैम शाफ्ट को लगा दिया है और ये आप देख सकते हैं कैम शाफ्ट फिट कर दिया। कैम शाफ्ट के अंदर एक लॉक लगता है वो भी मैंने लगा दिया है। अब सबसे बड़ी एक इसमें प्लस पॉइंट है जो आपको बहुत ही ध्यान से देखना है, वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। वो प्लस पॉइंट क्या है कि हमारे रॉकर रैम तो यहाँ लग जाएंगे,
बट ये जो 6 वाशर दिया है ये कहाँ पर लगेंगे हेड में, अब आप भूल जाओगे इधर से उधर लगेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए मैं प्रॉपर कहाँ लगती है वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो प्रॉपर ये कहाँ लगती है वो मैं देखने वाली बात ये है कि हम ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर नहीं लगती हैं, वो लगेंगी इधर की साइड लगेंगी, समझे। मैं एक बार आपको लगा के दिखाता हूँ किधर लगेंगे फिर। सो गाइस ये जो 3 वाशर हैं, एक इनमें मोटी वाशर है, 2 इनमें मोटी वाशर है और एक पतली वाशर है जो स्प्रिंग का काम करती है। तो वो आपस में हमें इस तरह बीच में रखनी है और 3 का ऐसे करके सेट बनाना है इनका। तो मैं एक बार दिखाता हूँ वो कैसे स्प्रिंग जैसा काम करती हैं, कुछ इस तरह का स्प्रिंग के दबाव जैसा काम करती हैं ये। तो वो ये 3 वाशर हमारी इधर की साइड पड़ेंगी, जिधर हमारी कैमशाफ्ट लगी होती है उधर, दोनों साइड की इधर की साइड लगेगी। मैं एक बार आपको लगा लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली हमारी गाड़ी का हेड प्रॉपरली कंप्लीट हो गया है। और ये जो 3 वाशर जो स्प्रिंग टाइप का काम करते हैं वो कुछ इस तरह काम करते हैं। तो वो यहाँ लगते हैं कैम गरारी की तरफ, दोनों साइड में आपको दिखा देता हूँ, दोनों साइड यहीं पर ही लगते हैं वो। और उनका काम जो होता है वो कुछ इस तरह काम करते हैं ये। तो यहाँ पर लगाने और फिर आपको ये रॉकर की जो पिन है ये लगाने के बाद यहाँ पर एक लॉक प्लेट लगानी है। लॉक प्लेट लगाने के बाद हमारी गाड़ी का जो हेड है पूरा कंप्लीट हो जाता है प्रॉपरली। अब बारी आती है इसके रॉकर सेट करने की, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी कितने प्रॉपरली सेट करने होते हैं। वो सारा कुछ करके और सेट करके फिर आपको बताता हूँ कि एग्जॉस्ट कितना रखना होता है और इनलेट कितना रखना होता है। फिर हम गाड़ी का हेड गाड़ी में फिट करेंगे। गाइस जो हमारा इंटेक वाल्व है वो 0.4 से लेके 0.6 तक रख सकते हैं हम। और जो हमारा एग्जॉस्ट वाल्व है वो हम 0.7 से लेके 0.9 तक रख सकते हैं। तो जो कंपनी अलाउड करती है वो यही अलाउड करती है कि 0.4 से लेके 0.6 तक और 0.7 से लेके 0.9 तक। तो ये इंटेक है, ये एग्जॉस्ट है। तो इंटेक वाला जो है हमारा वो 0.4 से लेके 0.6 तक, और जो एग्जॉस्ट वाला है वो 0.7 से लेके 0.9 तक। तो मैं फटाफट इसको सेट कर लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ, चेक करके भी दिखाऊंगा कि ये कितना कितना हो गया, ठीक है। तो पहले इसको सेट करता हूँ। सो फाइनली गाइज हमारा जो है काम कंप्लीट हो गया हेड का पूरा। मैंने इनलेट और एग्जॉस्ट दोनों को सेट कर दिया। तो ये एग्जॉस्ट वाल्व है, एग्जॉस्ट वाल्व हमें रखना है 0.7, इसमें आप दिख रहा होगा शायद आपको 0.7, और ये रखना है आपने 0.4। तो मैं एक बार आपको एग्जॉस्ट वाला चेक करा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और फिर मैं आपको चेक करा देता हूँ 0.4। इस तरह। तो आपने ये दोनों चेक कर लेने। तो अब करते हैं हम फटाफट गाड़ी में इस हेड को फिट, और उसके बाद आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो हेड में फिट करने से पहले हमने क्या करना है मैं एक बार आपको दिखा दूँ। सिलेंडर हेड को सिलेंडर के ऊपर लगाने से पहले हमने यहाँ पर डबल पिन फिट करनी है, और ये हमारा जो है चैन गाइड फिट करनी है। तो एक चैन गाइड अभी लगेगी, वो मैं अभी लगा लेता हूँ। फिर उसके बाद हमने पैकिंग लगाना है, क्योंकि पैकिंग लगाने के बाद चैन गाइड नहीं लगेगी, इसलिए पहले मैं चैन गाइड को लगा लेता हूँ। ये रही हमारी चैन गाइड, एक बार मैं ऊपर से भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमारी चैन गाइड जो है फिट हो गई है। और उसके बाद क्या करना है, हमने ये जो हमारा हेड का पैकिंग है इसको हमने सिंपली यहाँ पर लगा देना है इस तरह फिट करने के बाद यहाँ कुछ नहीं बचता, सिर्फ हमने हेड को लगाना है। तो कभी भी इन डबल पिन को फिट करें तो थोड़ा सा ग्रीस लगा लें इन पर, ताकि यहाँ पर पानी चलता है। वैसे यहाँ इसके पास तो पानी नहीं चलता, लेकिन फिर भी पानी की वजह से कई बार यहाँ रस्ट आ जाता है, जैसे कि इसी डबल पिन के ऊपर आता है, क्योंकि यहाँ इसी के पास कूलेंट चलता है इसलिए। तो मैं यहाँ थोड़ा सा कुछ लुब्रिकेट या ग्रीस वगैरह लगा के फिट कर रहा हूँ। और अब सीधा मैं इसके ऊपर हेड को रखने वाला हूँ। हेड फिट करने के बाद फिर इसकी टाइमिंग चेन को डालेंगे। तो मैं हेड रख के उसके बोल्ट टाइट करके फिर आपको दिखा रहा हूँ। सो फाइनली गाइज हमने इसका हेड लगा दिया है, कंप्लीट कर दिया बिल्कुल हेड लगा के। अब हम इसका टाइमिंग्स वगैरह सेट करेंगे, और फिर टाइमिंग सेट करने के बाद जो है इसका क्लच बंद कर देंगे। और क्लच बंद करने के बाद फिर इसका रेडिएटर वगैरह बंद करेंगे, सारा कुछ रेडिएटर वगैरह लगा के फिर बताते हैं आपको। तो सबसे पहले मैं इसका टाइमिंग मिलाता हूँ, टाइमिंग चेन डाल के, और वो काम ख़त्म करके इसका क्लच कवर बंद करते हैं, फिर रेडिएटर के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले टाइमिंग चेन मिलाते हैं। सो फाइनली गाइज हमारी गाड़ी का जो है हेड का सारा काम कंप्लीट हुआ, और मैंने इसमें टाइमिंग चेन भी लगा दी है, टाइमिंग भी मिला दिया है। अब एक्चुअली इसका टाइमिंग मिलता कहाँ पर है वो मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपने क्या करना है,
कि ये वाला जो डॉट आप देख रहे हैं अंदर इंजन का, यहाँ पर जो गरारी के ऊपर एक डॉट है और एक इंजन के अंदर मार्क है, ये मार्क आपने मिलाना है आमने सामने। इससे क्या होगा कि हमारी पिस्टन टॉप हो जाएगी, और पिस्टन टॉप होने के बाद फिर हमारा दूसरा टाइमिंग मिलाना है यहाँ पर कैम शाफ्ट का। तो एक बारी मैं आपको जैसे एक फ़ोटो दिखाऊंगा आपको यह डिस्प्ले पर किस तरह यहाँ का मिलाना है, उस तरह आप देख सकते हैं। और जब ये आमने सामने मिल जाएंगे तो आपको प्रॉपरली पता लग जाएगा कि टाइमिंग कैसे मिलता है। तो अब हम लगाते हैं इसका क्लच कवर, और क्लच कवर लगाने के बाद इसका रेडिएटर फिट करेंगे। तो यहाँ हमें कोई काम नहीं है, सिर्फ पैकिंग लगा के कवर लगा देना है, बाकी हमें यहाँ कोई काम नहीं करना। सो फाइनली गाइस, हमने इसका क्लच कवर भी लगा दिया। अब हम इसका रेडिएटर लगाते हैं, और रेडिएटर के लगाने से पहले यहाँ पर एक वाल्व होता है, पहले वो वाल्व फिट करना होता है। तो पहले वो वाल्व फिट कर लेता हूँ, फिर लगाता हूँ रेडिएटर, और यहाँ का सारा कुछ कंप्लीट कर लेते हैं, फिर फिट करते हैं इसको। सो फाइनली गाइस, क्लच कवर लग गया, साइलेंसर लगा दिया, और बाकी का टॉप वगैरह सारा कुछ लगा दिया इसका। अब बात आती है सिर्फ रेडिएटर की, तो सिर्फ रेडिएटर लगाते हैं, और रेडिएटर के बाद इंजन ऑयल वगैरह डाल के गाड़ी को, रेडिएटर लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइस, गाड़ी का सारा काम कंप्लीट हो गया, रेडिएटर वगैरह सब कुछ लगा दिया। अब सिर्फ हमारा टैंक लगाना रह गया है, तो टैंक लगा के फटाफट मैं गाड़ी को करता हूँ कंप्लीट, और फिर आपको सुनवाते हैं गाड़ी की आवाज़। तो सबसे पहले गाड़ी को पहले पूरा कंप्लीट कर लेते हैं फिट, और पूरा कवर करने के बाद फिर आपको आवाज़ सुनाता हूँ। ऑलमोस्ट पूरा काम हो गया। सो फाइनली गाइस, हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई है, और अब गाड़ी की बारी है इंजन की आवाज़ सुनने की। क्या गाड़ी साइलेंट हुई है या नहीं हुई है, और कितनी साइलेंट हुई है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो एक बारी मैं आपको इंजन की साउंड सुना देता हूँ, फिर आप कमेंट करना कि क्या वाकई गाड़ी का काम हुआ है इंजन का या नहीं हुआ है। तो सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। सो फाइनली आपने गाड़ी की आवाज़ सुन ली है, और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। टेक केयर, बाय बाय।